Hello, my beautiful mommies and the most supportive daddies. Most supportive daddies? Why? Because if you are here on this channel, then of course you are the supportive daddy. So, आप सबका क्रेजी मॉम में स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे कोल्ड एंड कफ रेमेडीज़ के बारे में। होम रेमेडीज़, दीज आर द होम रेमेडीज़, जिसका पार्ट 1 हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। पार्ट 1 में हमने डिस्कस किया था कोल्ड एंड कफ रेमेडीज़ फॉर 0 to 1 year ओल्ड एज ग्रुप, जो हमारे छोटे बच्चे हैं उनके लिए। तो आज क्या हम डिस्कस करेंगे अपने बड़े बच्चों के लिए, मीन्स 1 year प्लस ओल्ड एज ग्रुप के बच्चों के लिए। और ये होम रेमेडीज़ आप बड़े लोगों पर भी ट्राई कर सकते हैं, लाइक हम और आप भी इस रेमेडी को ट्राई कर सकते हैं। देयर इज़ नो प्रॉब्लम इन ऑल दिस। तो ज़्यादा बात नहीं करते हैं एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। तो हमारी जो फर्स्ट होम रेमेडी है दैट इज़ सॉल्ट एंड वाटर। तो इस रेमेडी में हमें क्या करना है कि ये रेमेडी हमारी वर्क करती है जब आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा ड्राई कफ का प्रॉब्लम होता है। अगर उसे ड्राई कफिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है, वो लगातार खांस रहा है, उसकी खांसी नहीं बंद हो रही है, तो आपको करना क्या है कि गुनगुना पानी लेना है। गुनगुने पानी में 1 चुटकी नमक मिलाना है, अच्छे से मिक्स करना है और उसके बाद उसे 4 से 5 चम्मच पानी, वो गुनगुना पानी नमक मिला हुआ 4 से 5 चम्मच आपको सिप बाय सिप जस्ट उसे पिला देना है। उसके बाद थोड़ी देर उसको वेट करना है। इट वर्क्स वंडर्स एक्चुअली। मैंने ये होम रेमेडी अपनी बेटी के ऊपर ट्राई की है और इट रियली इट इज़ मैजिकल। सो प्लीज़ ट्राई दिस। अगर आपके बच्चे को कफ की प्रॉब्लम होती है, कभी भी उसे कभी ड्राई कफ का इशू होता है, तो प्लीज़ आप इस होम रेमेडी को ट्राई कर सकते हैं। और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसे दिन में कई बार भी दे सकते हैं। जब भी आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा सूखी खांसी हो रही है, नहीं बंद हो रही है, अचानक से रात को कभी कभी बच्चे उठ के खांसी आने लगती है एंड दैट इज़ सो अनकंट्रोल्ड, वो एकदम से बंद नहीं होती है, तो उस टाइम पर भी आप उसे अगर गुनगुने पानी में नमक मिलाकर उसे सिप बाय सिप देंगे तो इट विल calm the throat. And let's start the second home remedy. Second home remedy is about the चूरन, that is the ताली सादी चूर्ण and honey. So अगर आपको नहीं पता है कि ताली सादी चूर्ण कैसा होता है, then I can show you guys. This is the ताली सादी चूर्ण. And this ताली सादी चूर्ण is useful to treat cough and cold. इस पर लिखा हुआ है कि ये जो हमारा कफ और कोल्ड के लिए ही यूज़फुल होता है। तो आपको करना क्या है, आपको हनी लेना है, दैट इज़ वन फुल स्पून आपको हनी लेना है। इस हनी में आपको 1/4 चम्मच, जैसे भी आपका बच्चा बड़ा है, मान लीजिए आपका बच्चा 1 साल का ही है, तो ऑब्वियसली आप बहुत थोड़ा ही लेंगे, दिस मच ओनली, 1/4 से भी कम, 1/4 टीस्पून से भी कम लेंगे आप उसे। तो उसके हिसाब से 1/8 मान लीजिए, आप 1/8 टीस्पून लेंगे अपने छोटे बच्चे के लिए। उससे थोड़ा बच्चा है तो आप धीमे धीमे करके क्वांटिटी को बढ़ाते जाएंगे। तो आपको 1/4 मान लीजिए, एज एन नॉर्मल बताती हूँ मैं आपको, तो आपको 1/4 स्पून करके आपको ये चूर्ण लेना है प्लस 1 चम्मच हनी, एंड देन आपको इसे मिक्स करना है अच्छे से और अपने बच्चे को पिला देना है। इट विल बी थिक, ऑब्वियसली हनी होगा तो ये थिक होगा पिलाने में, लेकिन एक चीज़ का आपको जो ध्यान रखना है इसे पिलाने के बाद, कि आपको इसे पिलाने के बाद पानी बिल्कुल नहीं देना है। एटलीस्ट फॉर 15 to 20 मिनट्स आपको अपने बच्चे को पानी नहीं देना है। एंड ये रेमेडी भी बहुत इफ़ेक्टिव है और बहुत अच्छी है। इसके बाद हम बात करते हैं हनी की एक और रेमेडी के बारे में। दिस इज़ आवर थर्ड होम रेमेडी। इस रेमेडी में आपको क्या करना है कि 3 से 4 आपको ब्लैक पेपर लेनी है। ब्लैक पेपर को जस्ट आपको क्रश करना है, जिसमें आप अदरक कूटते हैं उसी में आप क्रश कर लीजिए। जस्ट से क्रश करने के बाद 1 चम्मच हनी लेना है। हनी में आपको 4, मान लीजिए 4 आपने ब्लैक पेपर लिए, काली मिर्च, उनको कूट के उनका पाउडर बना के आपको मिक्स करके बच्चे को दे देना है। तो ये जो होम रेमेडी है आपकी, ये आपकी कफ एंड कोल्ड दोनों में ही वर्क करती है एंड इट इज़ रियली गुड। वैसे भी हनी हमारा, वैसे भी अगर मैं आपको बात करूं
तो अगर आपको अपने बच्चे की इम्यूनिटी पे वर्क करना है तो आप अपने बच्चे को डेली 1 चम्मच हनी दे सकते हैं। ये आपके बच्चे की इम्यूनिटी के लिए भी अच्छा रहता है। चलिए नेक्स्ट रेमेडी की बात करते हैं, दैट इज़ आर फोर्थ होम रेमेडी। ये हमारी होम रेमेडी है। इसमें हमें क्या करना है, आपको 3 चीज़ें रिक्वायर्ड हैं। पहली चीज़ जिंजर अदरक, दूसरा तुलसी पत्ते एंड द थर्ड थिंग इज़ हनी। करना क्या है आपको, सिंपल, आपको अदरक लेना है थोड़ा सा, उसे ग्रेट करना है, कद्दूकस करना है। कद्दूकस करके अदरक का आपको जूस निकालना है एंड द जूस विल बी 1/4 स्पून। अगर आप ये स्पून लेते हैं साइज़ तो आपको 1/4 स्पून आपको अदरक का जूस लेना है। तुलसी के पत्ते लेने हैं, तुलसी के पत्तों को आपको थोड़ा क्रश करके उनको आप जूस निकाल लीजिए, उसका भी जूस निकाल लेंगे। साथ में आपको लेना है 1 चम्मच हनी, जिंजर जूस प्लस तुलसी के पत्तों का तुलसी रस प्लस हनी। इन तीनों चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स करना है और अपने बच्चे को जस्ट पिला देना है। तो इससे आपके बच्चे की सर्दी खांसी ये सारे इश्यूज़ ठीक होंगे। एक चीज़ और, जो होम रेमेडीज़ होती हैं वो एलोपैथिक मेडिसिन की तरह वर्क नहीं करती हैं, वो अपना इफ़ेक्ट धीमे धीमे करती हैं। इट इज़ अ स्लो प्रोसेस, राइट। तो आपको थोड़ा पेशेंस रखने की ज़रूरत होगी जब भी हम अपने बच्चे पर होम रेमेडी ट्राई करते हैं। लेकिन हाँ, द पॉजिटिव पॉइंट विल बी इन ट्राइंग द होम रेमेडी इज़ कि इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। अगर आप अपने बच्चे को एलोपैथिक मेडिसिन दे रहे हैं, दवाइयाँ दे रहे हैं, तो ऑब्वियसली उसके साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। तो जहाँ तक हो सके हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि हम उसको होम रेमेडी से ही क्योर करने की कोशिश करें, उसे मेडिसिन देने से पहले। और फिर ऑब्वियसली जब प्रॉब्लम सीवियर होगी तो हम उसे मेडिसिन देंगे, बट हाँ, लेकिन जहाँ तक पॉसिबल है वहाँ तक हम अपने बच्चे को होम रेमेडी से क्योर करने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट रेमेडी इट इज़ ऑल्सो फॉर कफिंग, ड्राई कफ। तो आपको करना क्या है कि ये तो एज एन इट इज़ नॉट जस्ट अ रेमेडी, बट आप कोई प्रिकॉशन के तौर पे कर सकते हैं कि जब आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा कफिंग हो रही है, बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, रात का टाइम है, तो आप क्या करेंगे, बच्चे को एसी, अगर मान लीजिए बहुत गर्मी है तो ऑब्वियसली आप एसी चलाएंगे। तो आपको करना क्या है कि उसके कानों में, दोनों कानों में आपको कॉटन बॉल्स बना के जस्ट लगा देने हैं। ध्यान रखना है कि कॉटन बॉल्स इतनी छोटी ना बनाएं कि अंदर चला जाए या कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो। आपको कॉटन बॉल्स इस साइज़ की लेनी है कि उस बच्चे को प्रॉब्लम ना हो, वो बाहर भी ना आए और इतनी छोटी भी ना हो ऑब्वियसली कि जो अंदर जा सके। तो आपको कॉटन बॉल्स लेकर ईयर दोनों कानों में लगा देनी है और बच्चे को सुला देना है। इससे क्या होगा कि बच्चे को खुश्की नहीं होगी, उसको ना ड्राइंग, जो उसका गला, जो उससे सर्दी खांसी हो रही है तो ऑब्वियसली उसके गले में क्या होगा, उसके गले में ड्राइनेस हो जाती है, जिसकी वजह से उसको बार बार खांसी आती है। तो अगर आप दोनों कानों में अगर उसके कॉटन लगा देंगे तो उसके गले में ड्राइनेस नहीं होगी, और जब ड्राइनेस नहीं होगी तो ऑब्वियसली कफिंग की प्रॉब्लम थोड़ी सी कम होगी, उतनी ज़्यादा इशू नहीं होगा। ओके, तो लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट होम रेमेडी एंड दैट इज़ द यूकेलिप्टस ऑयल मसाज। यूकेलिप्टस ऑयल क्या होता है, आई कैन शो यू गाइस। यूकेलिप्टस ऑयल इज दिस, वेट आई शो। यूकेलिप्टस ऑयल इज दिस एंड दैट इज द नीलगिरी ऑयल। ओके, आपको करना क्या है, इस यूकेलिप्टस ऑयल से जस्ट 2 to 3 ड्रॉप्स, ओनली 2 ड्रॉप्स यू कैन से, कि इस यूकेलिप्टस ऑयल से आपको बच्चे के चेस्ट पर एंड बच्चे के बैक पर दोनों साइड आपको जस्ट ये रब करना है, जस्ट बिफोर गोइंग टू बेड। जब भी अपने बच्चे को सुलाने जा रहे हैं रात को, तो ऑब्वियसली जब सर्दी जुकाम है, सर्दी खांसी है, तो आप बच्चे के बैक, चेस्ट पर एंड बैक पर दोनों साइड आप अच्छे से रब कर देंगे। इट विल ऑल्सो विल हैव गुड सूदिंग रिलीफ टू योर किड, राइट। तो नेक्स्ट होम रेमेडी की तरफ करते हैं। तो ये रेमेडी जो है मैंने अपने फर्स्ट पार्ट में भी बताई है, एंड दैट इज़ द स्टीम, कि आपको अपने बच्चे को स्टीम देना है। तो स्टीम जो है, अगर आपके बच्चे ज़्यादा छोटे हैं
तो ऑब्वियसली आप उनको नॉर्मल वाटर का स्टीम देंगे, जो मैंने आपको पार्ट 1 में बता दिया है कि जो हमारे बच्चे छोटे हैं, 1 साल से कम के बच्चे हैं, उनको हमें स्टीम कैसे देना है। एंड नाउ दिस इज़ फॉर द ओल्डर किड्स, लाइक आपका बच्चा 3 साल का है, आपका बच्चा 4 साल का है, तो ऑब्वियसली वो स्टीम ले सकता है। तो करना क्या है आपको स्टीम के लिए, आप उसे नॉर्मल वाटर की स्टीम तो दे ही सकते हैं, साथ ही आपको चाहे 4 साल 5 साल ऐसे है तो आप उस वाटर में थोड़ा सा विक्स मिला सकते हैं, दैट इज़ द बेबी रब। ओके, आप उस पानी में थोड़ा सा बेबी रब मिला के विक्स की स्टीम भी दे सकते हैं, उससे भी बच्चे की जो कफ एंड कोल्ड का प्रॉब्लम में रिलीफ होता है। जो आपका कफ यहाँ पे जमा रहता है, म्यूकस जो जम जाता है बच्चे के, जो प्रॉब्लम क्रिएट करता है, उससे भी बच्चे को अच्छा लगता है, रिलीफ मिलता है। मीन उसके बाद हम बात करते हैं, आपका बच्चा बड़ा है, मान लीजिए शी और ही इज़ 4 years old, तो अगर 4 साल का बच्चा है तो गार्गल भी कर सकता है। ऑफ कोर्स मेरी बेटी 4 साल की है, तो अगर उसको सर्दी खांसी की प्रॉब्लम होती है, गले में कुछ प्रॉब्लम हो रही है, तो मैं उसे हमेशा सॉल्ट वाटर का गार्गल भी ज़रूर कराती हूँ। तो आई वुड ऑल्सो सजेस्ट कि आप सॉल्ट वाटर गार्गल भी करा सकते हैं अपने बच्चे को। एंड ऑल ऑफ दीज होम रेमेडीज़ आर ट्राइड एंड टेस्टेड। ये बिल्कुल भी सुनी हुई पढ़ी हुई जस्ट होम रेमेडीज़ नहीं है गाइस, ये सारी होम रेमेडीज़ ऐसी हैं जो मेरे बच्चे पर वर्क करती हैं बहुत अच्छे से। दैट्स वाई आई एम शेयरिंग विद यू, एंड आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल, एंड थैंक यू, लव यू।